बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम बिटकॉइन की बात करेंगे और कुछ क्रिप्टो न्यूज़ के ऊपर भी बात करेंगे। तो जो दोस्त हमारी इस वीडियो को पहली मर्तबा देख रहे हैं वो हमारा यूट्यूब का चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें ताकि आने वाली हर नई वीडियो आप सब तक आसानी के साथ पहुंच जाया करे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं अपनी आज की इस वीडियो को। सबसे पहले आज की टॉप स्टोरीज। बिटकॉइन की प्राइस जैसा कि आपको बताया था कि अगर यहाँ से ऊपर चली जाती है तो 9000 से लेकर 9400 डॉलर तक जा सकती है। बिटकॉइन के ऊपर जाने की वजह से आज जो मार्केट है वो काफ़ी बेहतर है और टॉप 50 कॉइन्स में से जी कैश कॉइन इस वक्त 12% के करीब ऊपर है और चेन लिंक कॉइन जो है वो 18% के करीब ऊपर है। इसके अलावा हमारे पास न्यूज़ है EMC2 कॉइन का हार्ड फोर्क आ रहा है, तो देखते हैं कि अगले हफ्ते के अंदर इस कॉइन की प्राइस के अंदर कितना फर्क आता है। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी हेडलाइंस। अब तफसील में चलते हैं। सबसे पहले बिटकॉइन के चार्ट की तरफ चलते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप बिटकॉइन का चार्ट देख सकते हो। अभी बिटकॉइन की जो करंट प्राइस है वो तकरीबन 9200 डॉलर के करीब चल रही है और यहाँ से इसने जैसे ही इसको ब्रेक किया तो एकदम से इसकी जो प्राइस है वो 9300 डॉलर तक चली गई। अब क्या हो सकता है दोस्तों, अब यहाँ से अगर एक और हमें ट्रेंड लाइन देखने को मिलती है और उसके बाद बिटकॉइन की प्राइस उसको भी ऊपर की तरफ ब्रेक करती है तो जो नेक्स्ट हमारे पास टारगेट है वो तकरीबन 11000 से 12000 डॉलर के करीब हो सकता है। 10000 भी हो सकता है, 13000 भी हो सकता है। लेकिन दोस्तों अगर उसको नीचे की तरफ ब्रेक कर देती है तो अगेन बिटकॉइन की जो प्राइस है वो 8000 से 8500 डॉलर तक डाउन भी आ सकती है। तो लेट्स सी, देखते हैं कि आने वाले हफ्ते के अंदर क्या होता है। इसके अलावा अब हम बात करते हैं कॉइन मार्केट कैप की। तो यहाँ पर बिटकॉइन का जो डोमिनेंस है वो है 57.1% और बिटकॉइन की जो प्राइस है वो 0.3% इस वक्त ऊपर की तरफ है। रिपल कॉइन की प्राइस 3.5% ऊपर की तरफ है और करंट प्राइस इसकी 0.44 डॉलर है। वॉल्यूम आप यहाँ पर सभी कॉइन में चेक कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर हम बात करें टॉप 50 में से जिस कॉइन ने ज्यादा परफॉर्म किया है तो उसका नाम है चेन लिंक और उसके बाद जो कॉइन है उसका नाम है जी कैश। चेन लिंक ने 18.2% अपनी प्राइस इंक्रीज की है और जी कैश ने 12.6% के करीब अपनी प्राइस इंक्रीज की है। चेन लिंक की अभी जो करंट प्राइस है वो $2 है और जी कैश की अभी जो करंट प्राइस है वो $106 है। अगर दोस्तों बिटकॉइन की प्राइस मजीद ऊपर जाती है 10,000, 12,000 या फिर 13,000 डॉलर तक तो हमारी क्रिप्टो मार्केट क्रैश हो सकती है और अभी जो कॉइन आपको इस वक्त ग्रीन में नजर आ रहे हैं वो भी 5 से 10% के करीब डाउन आ सकते हैं। लास्ट में जो हमारे पास न्यूज है वो है EMC2 के हवाले से। EMC2 कॉइन का हार्ड फोर्क है 20 जून 2019 या फिर उससे पहले। तो आज दोस्तों 18 तारीख है। देखना है कि इसकी जो प्राइस है वो अगले एक हफ्ते के अंदर अंदर कितनी बढ़ती है या फिर कितनी कम होती है। जो ज्यादा चांसेस है वो ऊपर जाने के अभी नहीं लग रहे। होप ऊपर भी जा सकती है क्योंकि जो हार्ड फोर्क है उसको कोई सपोर्ट नहीं कर रहा। तो देखते हैं कि क्या होता है, प्राइस ऊपर जाती है या फिर नहीं जाती। दोस्तों ये थी आज की हमारी अपडेट्स। उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की अपडेट्स अच्छी लगी होंगी और वीडियो भी आपको आज की अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा क्योंकि अगर आप वीडियोस को लाइक करेंगे उससे हमें पता चलेगा कि कितने दोस्त हमारी इस वीडियो को पसंद कर रहे हैं। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो उसको जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर क्लिक करें ताकि आने वाली हर नई वीडियो आपको आसानी के साथ मिल जाया करे। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।